पास कितना सारा खिलौना है। टोटो टार्क, वाओ, यहाँ पर कार भी है, रेसिंग। ओ जूली मैडम का स्माइल तो देखो, वेरी नाइस। आपका भी यार ऐसा ही स्माइल है तो प्लीज यार इस वीडियो पे एक लाइक जल्दी जल्दी कर दो, अपना छोटा भाई समझ के। और जूली मैडम मेरे को ये वाला खिलौना चाहिए, देखो ये देखो, ये वाला खिलौना मेरे को चाहिए, प्लीज दो ना। ओह जूली मैडम पहले बूम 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 बूम, वाओ, जूली मैडम खुद भी चला रहा है खिलौना, वाओ, वेरी नाइस। सर आप लोगों के पास कितना सारा है खिलौना, प्लीज बता दो। और पतलू, हो जूली मैडम के पास पतलू भी है, चलो देखते हैं पतलू कैसे खिलते हैं। ओहो इधर इधर जूली मैडम देखता हूँ पतलू को इधर। ओहो मोटू कहाँ है, मोटू अभी तक नहीं आया, क्यों नहीं आया? आप लोग यार चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो इसलिए मोटू नहीं आ रहा है, ओनली पतलू ही आ रहा है। और जूली मैडम मेरे को ये वाला खिलौना चाहिए, जल्दी से जल्दी मेरे को दे दो प्लीज। यहाँ पर देख सकते हो पेंगुइन भी है, पेंगुइन दे दो प्लीज प्लीज। ओ नहीं पेंगुइन चाहिए मेरे को, वाह कितना प्यारा पेंगुइन है। इस पेंगुइन के साथ कैसे खेलते हैं प्लीज बता दो ना जूली मैडम, कैसे खेलते हो? वाह वेरी नाइस, गिर जाएगा, नहीं गिर रहा है, वाह कितना खूबसूरत सा पेंगुइन है। अभी मुझे एक बोट भी चाहिए, ओह वेरी नाइस, यहाँ पर जूली मैडम के पास बोट भी है, वाह। चलो इस बोट को थोड़ा सा चला के तो दिखाओ, चलाना नहीं आता क्या मैडम जी को? ओह वाह, इधर नहीं टक्कर हो जाएगा, नो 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 नो, ओहो टक्कर हो गया, इधर नहीं, इधर आके करो, इधर आके, ओ वाह वाह, ये बोट तो छाते में भी चलता है। तो आप लोगों के पास भी क्या बोट है? प्लीज यार एक लाइक करके बता दो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों। ओहो गिर गया, सॉरी। ओहो ठीक करके रखो पेंगुइन को। अभी मेरे को और भी बहुत सारे खिलौना चाहिए, लेकिन सबसे पहले बोट कितना तेजी से गया दोस्तों, देखा? अभी मेरे को कौन सा खिलौना चाहिए, ये देखो, वाह एक पंछी भी है, इसको नाम क्या है दोस्तों पता है? इसका नाम है पैरट। ओह दो पंछी है मेरे पास, चलो इन दोनों को एक साथ उड़ाता है, बूम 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 बूम। चलो इसके साथ इस बोट को टक्कर मारते हैं, बूम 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 बूम, बच गया, वेरी नाइस। अभी नहीं, अभी टक्कर नहीं करने का, अभी और भी खिलौना है। यहाँ पर देखो, वाह एक म्याऊ, एक कैट चला रहा है रिक्शा, अभी टक्कर हो जाता है इन सभी के ऊपर। अभी क्या है, ओहो वाह, जूली मैडम के पास 2 साइकिल भी है, चलो देखते हैं साइकिल के साथ टक्कर होता है या नहीं होता। ओहो बच गया, वेरी नाइस। अभी यहाँ पर क्या है, वाह ट्रेन, वाह स्कूटी तो पहले हो चुका है, अभी मेरे को ट्रेन चाहिए, ट्रेन। नो स्कूटी नहीं, स्कूटी गिर जाएगा, स्कूटी तो गिर गया है, अभी ट्रेन चाहिए मेरे को। जूली मैडम मेरे को प्लीज ट्रेन दे दो ना, अभी ट्रेन आ चुका है, वाह। उधर नहीं ट्रेन इधर, उधर ट्रेन तो गया है तो गिर जाएगा ना, अभी इधर से ट्रेन को स्कूटी को उड़ा देगा ट्रेन। अभी और क्या है, यहाँ पर जू कार, वाह जू कार है, इसके अंदर टाइगर भी है, चलो जू कार को लेके खेलता हूँ। इधर नहीं, इधर आओ मीरा मैडम, इधर आओ प्लीज। ओ जू कार ने टक्कर मार दी, किसको? ट्रेन को टक्कर मारी। अभी यहाँ पर और भी है, चलो टक्कर मार दिया, नो। अभी और क्या है, यहाँ पर मोटू पतलू, और मोटू नहीं है, मोटू अभी तक नहीं आ रहा। आप लोग यार चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो इसलिए मोटू नहीं आ रहा है। और हेलीकॉप्टर, वाह हेलीकॉप्टर भी है यहाँ पर, वेरी नाइस। चलो हेलीकॉप्टर, बूम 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 बूम, वाह हेलीकॉप्टर देखा है दोस्तों, वाह हेलीकॉप्टर कितना बड़ा हेलीकॉप्टर है। नहीं सब में टक्कर हो जाएगा, सॉरी, ओहो हेलीकॉप्टर टूट गया है। चलो इसको जूली मैडम ठीक कर दो हेलीकॉप्टर को, खिलौने टूटना नहीं चाहिए, बैड होता है, अच्छा नहीं होता। वाह हेलीकॉप्टर ठीक हो गया है। अभी कौन सा कार लेना है? ये वाला ले लो, स्पोर्ट कार। वाह
स्पोर्ट कार लेना चाहते हो, वाह इधर नहीं इधर नहीं इधर आओ, इधर आओ, इधर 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 इधर। वाह भालू पे टक्कर हो जाएगा, भालू पे नहीं नहीं नो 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 नो, भालू को नहीं मारना है, नहीं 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 नहीं। अभी और एक स्पोर्ट कार है देख सकते हो, वाह दो स्पोर्ट कार है यहाँ पर, वाह वेरी नाइस। चलो स्पोर्ट कार पे टक्कर दो, गिर गया। अभी और क्या है यहाँ पर, पुष्पा वाला ट्रक भी है और यहाँ पर स्पोर्ट कार बड़ा वाला, वाह इसका आंखें तो देखो, इधर ही देख रहा है, आँख को ही देख रहा है दोस्तों, देखो आंखें देखो, वाह कितना खूबसूरत कार है दोस्तों। अभी और क्या है, और कुछ भी नहीं है क्या? नहीं नहीं, अभी यहाँ पर एक टैस्की भी है। चलो टैस्की कहाँ पर है जूली मैडम, टैस्की, ओहो ये रहा दोस्तों टैस्की, वाह चलो टैस्की को घुमाते हैं, देखता हूँ टैस्की में कौन कौन बैठना चाहते हो। बतू नहीं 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 नो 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 नो, मोटू को उधर बैठाने का नहीं, अभी तो टैस्की खाली है। अभी टैस्की के साथ इधर चलो इधर रेस करते हैं, कौन जीतेगा देखता हूँ। 1 2 3 चलो, वाह गिर गया, नो नो नो। अभी टैस्की को थोड़ा सा रुकना होगा, टैस्की के साथ हेलीकॉप्टर में टक्कर हो चुका है। अभी यहाँ पर बड़ा वाला टार्क है और घोड़ा भी है, देख सकते हो दोस्तों, घोड़ा गिर गया है। घोड़े को पहले सीधे कर दो प्लीज जूली मैडम, सीधे कर दो ना, वाह वेरी नाइस, गुड गर्ल। अभी ओहो इधर लेके जाऊंगा, बहुत बढ़िया। चलो टाक के अंदर चलता है हम लोग का घोड़ा, वाह वेरी नाइस। नहीं टक्कर हो जाएगा, हो अभी टक्कर हो जाता, उधर चलो, वाह वेरी नाइस। चलो अभी सबके साथ टक्कर होगा, वाह किसी को नहीं छोड़ेगा, वाह। अभी यहाँ पर और भी क्रोकोडाइल है, क्रोकोडाइल काट लेगा, भागो, क्रोकोडाइल काट लेगा। अभी और क्या है, और भी बहुत सारे खिलौने हैं ना यहाँ पर, देख सकते हो दोस्तों, जेसीपी, वाह जेसीपी है यहाँ पर, वाह और भी बहुत सारे खिलौने हैं, देख सकते हो दोस्तों, वाह वेरी नाइस। और इधर से क्या करना है, इधर से सब खिलौना जाके इस बकेट में भर दूंगा, वाह दोस्तों। चलो पहले क्रोकोडाइल जाएगा, इधर, ओहो क्रोकोडाइल चला जा रहा है, धरो पकड़ो क्रोकोडाइल को। चलो क्रोकोडाइल छोड़ दो, नहीं जा रहा है क्रोकोडाइल, अभी थोड़ा सा ठेल दो क्रोकोडाइल को, वाह रुको, देखता हूँ बकेट में, नो क्रोकोडाइल हार गया है। अभी रुको और दूसरे को लेके आओ। और क्या है देखो यहाँ पर तो घोड़ा आ रहा है, टकबक घोड़ा आ रहा है, टट्टू घोड़ा। चलो घोड़ा बकेट में जाता है या नहीं जाता, चलो देखते हैं। तब तक के लिए आप लोग यार अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दो। क्या कर रहे हो, गिर गया, जल्दी से सब्सक्राइब कर दो दोस्तों, जल्दी से जल्दी। और घोड़ा गिर जाएगा, वो जा रहा है बकेट में, नहीं घोड़ा तो गिर जा रहा है। अभी और क्या है, और कुछ खिलौना लेके आओ। अभी जाएगा हम लोगों का बड़ा टार्क, चलो इसको लेके बकेट में भर दूंगा। चलो वाह, छोड़ दो, नो, कोई भी जीत नहीं पाएगा, नो। अभी इधर से छोड़ना होगा पुष्पा को, हट जाओ, 1 2 3, बकेट में, नो सब हार गया। अभी जूली मैडम कहाँ पर गया है, आ जाओ जल्दी आ जाओ। इधर देखो, इधर प्लेन है, स्कूटी है और स्पोर्ट कार है, इसको लेके आओ जल्दी से जल्दी। हेलीकॉप्टर को नहीं, हेलीकॉप्टर नहीं, टूट जाएगा। अभी तुम लेके आओ जू कार को, चलो जू कार को लेके चलते हैं। 1 2 3, छोड़ते, ओहो गिर गया जू कार, ओ नो वेरी बैड। चलो अभी और क्या है मेरे पास, स्पोर्ट कार है 2। चलो पहले एक स्पोर्ट कार को लेके देखता हूँ क्या होता है, बकेट में जाएगा या नहीं जाएगा। आप लोग भाई लोग जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करो, क्या कर रहे हो, जल्दी सब्सक्राइब करो, अपने
200 भाई समझ के स्पोर्ट कार जाएगा, जरूर जाएगा। 1 2 3 चलो गया। वाह स्पोर्ट कार जीत गया। वाह दोस्तों ताली हो जाए ताली। अभी जाएगा जुगाड़ फिर से, इसके अंदर बब्बर शेर है। चलो अभी धीरे धीरे। हो नो ओ नो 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 नो, क्या हुआ? गड़बड़ हो गया ना। अभी ओहो गिर गया, इससे अंदर टूट भी गया है। चलो इसको बाद में हम लोग ठीक करेंगे। इधर रखता हूँ, खिलौना टूटना नहीं चाहिए, धीरे धीरे काम करना होगा। अभी यहाँ पर और बहुत सारे खिलौना है। एक छोटा सा प्लेन भी है, उसको लेके आओ ना, इसको लेके आओ। और यहाँ पर एक लोडर भी है, इसको लेके आओ, जल्दी जल्दी लेके आओ। देखता हूँ ये बकेट में जाएगा या नहीं जाएगा। चलो छोड़ो, अरे नहीं जा रहा है, छोड़ो तो छिल दो जल्दी से। चलो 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 चलो। अभी नहीं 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 नहीं, चलो। हो गिर गया गिर गया गिर गया। ओ नो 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 नो, ऐसे नहीं होगा। अभी यहाँ पर हेलीकॉप्टर भी है, इसको लेके आओ। और स्पोर्ट कार भी है, और एक वाह और एक स्पोर्ट कार। पहले वाला स्पोर्ट कार तो जीत गया था। अभी इसको देखता हूँ क्या होता है। चलो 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 चलो। वाह दो स्पोर्ट कार जीत गया, वेरी नाइस। ओहो जूली मैडम डांस भी कर रहा है, इधर देखो, इधर इधर। वाह वेरी नाइस। इस डांस के लिए आप लोग एक लाइक कर दो, फटाफट से जल्दी जल्दी लाइक करो दोस्तों। अभी चलो रेसिंग करने आ रहा है पैरोट। चलो पैरोट को देखता हूँ बैकेट में जाएगा या नहीं जाएगा। चलो वाह 1 2 3 नो नो नो, गिर गया है, वेरी बैड। चलो अभी देखता हूँ 1 2, इतना पास से। नो नो नो, चीटिंग हो रहा है, चीटिंग ऐसे नहीं होगा, थोड़ा सा दूर से करना होगा ना। अभी इसके अंदर क्या है, बोर्ड भी है और क्यूट म्यूट से एक कैट भी है। चलो कुछ एक को लेके आओ ना, जल्दी से जल्दी लेके आओ, जल्दी लेके आओ दोस्तों। और जूली मैडम क्या कर रहे हो, लेके आओ ना। चलो बोट आ चुका है, इस बोट को बकेट में भरता हूँ। 1 2 3। ओह नहीं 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 नहीं, चीटिंग हो रहा है, ऐसे नहीं होगा। और ऐसे खिलौना भी नहीं टूटेगा, बहुत ही अच्छा है। दूर से करोगे तो खिलौना टूट जाएगा ना, तो मम्मी डांटेगा, पापा डांटेगा। तो आप लोग पास से करना, नहीं तो सारे खिलौने टूट जाएंगे। वाह ये आइडिया तो वेरी नाइस। और यहाँ पर क्या क्या है देखो दोस्तों, बहुत कुछ है। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर एक शेर भी है, लायन। वाह लायन कर लेगा। नहीं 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 नहीं, ये खिलौना है, कुछ नहीं होगा। यहाँ पर एक खिलौना है। और क्या है यहाँ पर देख सकते हो, एक खरगोश है। वाह ये खरगोश को ले लो जूली मैडम। और क्या है चलो देखते हैं। वाह ब्यूटीफुल डांस हो रहा है यहाँ पर। और एक खरगोश है शायद यहाँ पर। और बहुत सारे खिलौना भी है यहाँ पर देख सकते हो। एक काऊ भी है। वाह एक काऊ, वेरी नाइस। और यहाँ पर जितने जितने खिलौना है ना दोस्तों, आपको भी अगर चाहिए तो जल्दी से जल्दी वीडियो को एक लाइक कर दो। और नो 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 नो, और भी लाइक्स में आऊँगा और भी बहुत सारे खिलौने के साथ। इसके लिए आप लोगों का एक सपोर्ट चाहिए। आप लोग एक काम करो, जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाद में आऊँगा फिर से एक न्यू शानदार वीडियो के साथ। फाइनली आज के नए वीडियो को समाप्त करता हूँ। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दो, दोस्तों का शेयर कर दो। अभी के लिए आता हूँ, बाद में आऊँगा फिर से न्यू एक तगड़ा वीडियो के साथ। अभी के लिए मेरे प्यारे प्यारे भाई लोग टाटा बाय बाय।